एक तोता था, नाम पिंकी। पिंकी को हरी मिर्च बहुत पसंद थी। एक दिन उसने देखा कि रसोई में हरी मिर्च रखी है। चुपके से उड़कर गया और मिर्च चबाई, पर तुरंत ही उसकी जुबान जलने लगी। उसने जोर जोर से चिल्लाया। उड़ता उड़ता पानी की कटोरी में गिर पड़ा। पानी पीते पीते उसने सोचा, अरे हरी मिर्च इतनी तीखी होती है, अब से सोच समझ कर ही खाऊंगा। और हाँ गाइस, आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।